आपका सामना कभी ना कभी डॉक्टर के द्वारा इस सिरप से जरूर हुआ होगा। ये सिरप नहीं तो इस कंपनी की, नहीं तो दूसरी कंपनी जिसमें अमरोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड गुआफेंसिन और लेवोसल्ब्यूटामॉल पाया जाता है, ये कंपोजिशन रहता है। ये जो हमारे हाथ में ये अमरोक्सेलेस, जो कि एक ब्रांड नेम है, ये लीफोर्ड कंपनी द्वारा मार्केटेड है। आपको बता देगा वेट कफ यानी जो गीली खांसी आती है जिसमें बलगम सहित निकलता है, उसमें डॉक्टर इस सिरप को प्रेस्क्राइब करते हैं। बात करेंगे इसके डोज पे, तो डॉक्टर के अनुसार 5 ml दिन में 2 से 3 बार देते हैं खाने के बाद। यह दवाई बच्चों से दूर रखी जाती है क्योंकि इसको थोड़ा सा सेडेटिव होती है, बच्चों के देने से नींद आ सकती है। ऐसी जानकारी के लिए हमें फॉलो करें, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।